मैं हाँ मोहम्मद सुलैम तो तुसा देखते पे यूट्यूब चैनल पेंडू मुंडा। अज तो व्लॉग स्टार्ट करने हैं, हुण ही उठे हैं तो इस टाइम 14 मिनट 15 मिनट हो चुके हैं। हुण असां करन मैंने पैन नाश्ता तो दोस्तों को कॉल करे सूँ, एक दो दोस्त आसन तो उन्होंने रले कट्ठे चल के नाश्ता करने हैं तो डिसाइड भी करने हैं कि नाश्ते क्या क्या खाना है। तो उस तो बाद तुहानू जी मिलते हैं जी। तो असा हुण रोड के उत्ते आ चुके हैं जी। उस तो बाद असा हुण मैंने मैं नाश्ता करन दोस्तों को मिलते हैं। दोस्तों को मिलन तो बाद जी उस तो बाद जी तुहानू ये सारा कोई मशहूर पंप की दिखा छोड़ो। बाकी ये माहौल तुम चेक करेंगे पे सो अज का माहौल ही वे असां हुण आ चुके हैं सलमान दे कोल ते उस तो बाद विकी ब्रो आंदा पिया। विकी ब्रो आने वाला सा करन मैंने पैन नाश्ता ब्लॉग भाई ब्लॉग चल गया। हमारे भाई आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। ये मेरी आपकी भाई कहने से रहे शूट करना। अरे मैं काला वाला व्लॉग इठे सलमान ओ भाई जहाँ किधर रहे हैं हम? जा रहे हैं जी नान खाने। और खिला कौन खिला रहा है? अच्छा फैंसी के सबसे अच्छे नान हो पक्की बात है। गोलगप्पे थे ना। हाँ बस ठीक है, देखते हैं फिर हैं। चलो मुंडा रखूं
जो एक बंदा उतुम तो करे ताकि वो ना आवे यार पटी मेरी चेक कर पटी जाएगा पट्टा हाँ इन्हें कर देगा चेक करें ओ ब्रो चेक करें भाई इसे 1 मिनट हो जाएगा छोड़ो शावरे पैक करो घर मजेदार है मजेदार है तेरा कितना मजेदार है भाई मैं तो लेके आया हूँ आप टेस्ट करके बताओ ना कैसा खाओ गर्म है मजेदार भाई बहुत मजा आता हाँ पैर में नहीं पाए फर्क ये हमारे दोस्त अहबाब जी हाथ धो रहे हैं क्योंकि नान खाने ते ओ लग गया घियो लग गया आ गया 3 दाने बराबर कर दे ये उसदा जी असां 3 दाने अंब लेने पे हैं क्योंकि बंदे ही 3 हैं असां 3 दाना पिछला बंदा देखो ये उसदा जी ये भाई है अंब वाला केले ही ले लेने असां 1 दर्जन ते उस तो बाद खुमानियां ही चूपण वास्ते ले लईयां 300 रुपया मुनाओ जा साढ़े आमना बरकत पई है 500 सीधा थी गई हुई ये असां खुद हैं जी आंदी भाई उसदा जी ठीक है आंदी भाई चलो चल भाई शायद यो वाली सेंटेंस भाई को छोड़ के खाने में मेरे खाते के पैसे देने ये यो खातेदार है सारे खातेदार ये और मैं वीडियो दी आवाज चेंज कर दे किसी इसको जोड़ दे इन सारे मेरी बात आई गाड़ी लगा ओके जी अल्लाह हाफिज आज का व्लॉग एंड करते हैं जी यहीं पे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें ओके जी अल्लाह हाफिज